NCUI ने ये कॉन्फ्रेंस, ये वर्कशॉप ऑर्गेनाइज़ किया स्किलिंग इनिशिएटिव्स के ऊपर। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि यही सबसे बड़ी चुनौती आजकल सरकार के आगे एम्प्लॉयमेंट है, और स्किल ट्रेनिंग उसके लिए एक बहुत महत्वपूर्ण सीढ़ी है। और कोऑपरेटिव्स क्योंकि उनका रीच कम्युनिटी तक है, तो इसलिए वो एक ऐसी संस्थाएं हैं जिनको हम यूज़ कर सकते हैं स्किल ट्रेनिंग के लिए, यूथ को जोड़ने के लिए स्किल ट्रेनिंग के साथ, और उनको उनको रोज़गार दिलाने के लिए। इतना माइग्रेशन हमारे कंट्री में इंटर स्टेट माइग्रेशन होता है, उसको रोकने में भी कोऑपरेटिव्स एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान निभा सकते हैं, क्योंकि वो लोगों को ऑर्गेनाइज़ करके उनको एक अच्छा लाइवलीहुड प्रदान करने में मदद करता है। जितने भी गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं उनको अगर कोऑपरेटिव्स के साथ जोड़ा जाए तो उनको दोनों को म्यूचुअल बेनिफिट होगा। मैं इस वर्कशॉप को बहुत सक्सेसफुल वर्कशॉप रहा, और जो भी यहाँ से आज निकल के आया उसके ऊपर गवर्नमेंट और NCUI दोनों मिलके सारी कोऑपरेटिव्स काम करें तो हम बहुत हद तक एम्प्लॉयमेंट और ये सारे इश्यूज़ को टैकल कर सकते हैं। थैंक यू।